फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू रीना किचन पॉइंट। आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ब्रेड ऑमलेट की रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी है क्योंकि ब्रेड और ऑमलेट का जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ही यूनिक होता है, बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही इजी भी होता है बनाना। तो इस शानदार कॉम्बिनेशन के साथ हम ये सैंडविच लेके आए हैं। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। तो चलते हैं किचन में, दिखाते हैं इस रेसिपी के लिए हमें किन किन सामानों की जरूरत है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि आज हम बनाने वाले हैं ऑमलेट, ब्रेड ऑमलेट। तो ऑमलेट और ब्रेड को मिक्स करके बहुत ही लजीज सी, बहुत ही टेस्टी रेसिपी तैयार करेंगे। आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो चलिए देख लेते हैं एक बार इसके इंग्रेडिएंट। तो इसके लिए हमने एक टमाटर लिया है और उसका लिक्विड हटा के सिर्फ कवर का यूज किया है और इसे बारीक बारीक काट लिया है। एक प्याज बारीक चॉप कर ली, 4 अंडे, थोड़ा सा हरा धनिया, देसी घी के साथ इसको हम बनाने वाले हैं। ब्रेड, 2 ब्रेड के स्लाइस, हल्दी, लाल मिर्च, 1 हरी मिर्च, गरम मसाला और नमक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बहुत ही टेस्टी सा ब्रेड ऑमलेट की रेसिपी। चलिए तो स्टार्ट कर लेते हैं। उसके लिए एक बाउल ले लेंगे हम बिल्कुल खाली, और इसमें अब पहले हम ऑमलेट की तैयारी कर लेते हैं। तो ऑमलेट के लिए हम अंडों को फोड़ लेंगे, सभी अंडों को। तो ये देखिए, ये चारों अंडे मैंने फोड़ लिए हैं इसके अंदर। अब हम इसके अंदर थोड़े से मसाले डाल देते हैं पहले। तो जिसमें मैंने बहुत थोड़ा सा लूंगी हल्दी पाउडर, बहुत ही थोड़ा सा लाल मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि हमने हरी मिर्च भी ली है, थोड़ा सा गरम मसाला, आप थोड़ा सा चाट मसाला भी यूज कर सकते हैं, और नमक। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक का यूज करेंगे। अब इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सभी ड्राई मसालों को मिक्स करने के बाद अंडे के साथ अब इसमें हम हरी मिर्च, टमाटर, प्याज, हरा धनिया, इनको भी इसके साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। चलिए तो अब गैस की तरफ चलते हैं, गैस ऑन कर लेते हैं। गैस स्टार्ट कर ली है, इस पे तवा रखते हैं जिसपे हम इस ब्रेड को सेकने वाले हैं। तो जैसे तवा गर्म होता है, पहले ब्रेडों को थोड़ा थोड़ा हल्का सा सेक लेते हैं। जब थोड़ी सी ब्रेड एक इस तरफ से सिक गई होंगी तो अब हम इसे पलट के दूसरी साइड से भी सेक लेंगे, दोनों ही ब्रेडों को। दोनों तरफ से हल्की हल्की ब्रेड सिक चुकी हैं। अब हम ब्रेड को तवे से हटा लेंगे। तवे पे थोड़ा सा घी डाल देंगे। ऑमलेट बनाने के लिए अब मैं इसके ऊपर ऑमलेट डाल दिया है और ब्रेड की शेप में, और इसी स्क्वायर शेप में मैंने इसके ऊपर ब्रेड रख दिया है। अब मैं इसे ऑमलेट को ब्रेड से कॉर्नर से इस तरह हिलाऊंगी। जब एक तरफ से अच्छे से ब्रेड सिकेगी तो हम थोड़ा सा इसे साइड कर लेते हैं और दोबारा से यहाँ पे ऑमलेट का मिक्सचर डालेंगे। और जो पहला वाला मिक्सचर है, ब्रेड है हमारी, उसे हम इसके ऊपर इस तरीके से लगा देंगे। फिर से एक बार हम इसे चम्मच से कॉर्नर्स को इस तरह मिक्स करेंगे।
तो ये देखिए एक ब्रेड ऑमलेट बिल्कुल तैयार है। ये मैंने दोनों तरफ से अच्छे से तैयार कर लिया है, सेक लिया है। तो चलिए इसे प्लेट पे निकाल लेते हैं। दूसरा वाला ब्रेड ऑमलेट भी तैयार कर लेते हैं इसी तरह। लीजिए ये सेकंड वाला भी हमारा ब्रेड ऑमलेट तैयार है। अब इसे भी हम नीचे निकाल लेते हैं प्लेट पे और करके दिखाते हैं इनकी प्लेटिंग। लीजिए फ्रेंड्स, तो देखा आपने कितना सिंपल और कितना इजी था ब्रेड ऑमलेट बनाना। वीकेंड हो, मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट हो या शाम का टी टाइम, अगर आपको बनाना है कोई ऐसा नाश्ता जो कि बहुत कम समय और बहुत ज्यादा स्वादिष्ट बने, तो उसके लिए ब्रेड ऑमलेट एकदम परफेक्ट है। ब्रेड और ऑमलेट का जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगता है। आप इस रेसिपी को इस तरीके से एक बार जरूर ट्राई कीजिए। आप अपने फैमिली मेंबर्स, बच्चों को और गेस्ट को इस तरह सर्व कीजिए। उनको कैसा लगा, आपको कैसा लगा, फीडबैक मेरे साथ शेयर कीजिएगा। यकीनन आपको ये बहुत ज्यादा पसंद आएगा। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। अगर आप चलिए तो मिलेंगे एक न्यू एपिसोड में नई रेसिपी के साथ। बाय बाय।